बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देश प्रदेश में रहने वाले मेरे तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आप सबको विराजी व्लॉग में खुशामदीद कहते हैं। जी तो व्यूअर्स, जैसे कि आप सबको पता है कि मौसम बदल रहा है, तो इम्यूनिटी का वेदर है ये, कभी सर्दी लगने लग जाती है और कभी गर्मी लगने लग जाती है। पंखे हम लोग चला रहे हैं और कंबल भी हम लोग ओढ़ रहे हैं। तो आजकल नज़ला जुकाम और खांसी जो है वो बहुत आम हो रहा है। तो मेरे घर में भी एक दो बच्चों को ये मसला जो है ये हुआ है। तो मैं अपने बच्चों को जो रेमेडी बना कर देती हूँ उससे उनको बहुत जल्दी फ़र्क जो है वो पड़ जाता है। तो मैं आज आप लोगों के साथ वो रेमेडी जो है वो शेयर करने जा रही हूँ ताकि आप लोग भी इससे फ़ायदा उठाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नज़ला ज़ुकाम और खांसी के लिए आज मैं जो रेमेडी देने जा रही हूँ अपने व्यूअर्स को, उसकी तमाम चीज़ें जो हैं वो हमारे किचन में अवेलेबल होती हैं। तो चलिए देखते हैं वो कौन कौन सी चीज़ें हैं। यहाँ पे मैंने अदरक के 2 टुकड़े लिए हैं। ये रेमेडी जो है ये 2 कप के लिए है। अदरक के 2 टुकड़े लिए हैं मैंने इस तरीके से, इनको मैंने छील लिया है। 2 से 3 अदद मैंने लौंग लिए हैं। 3 से 4 अदद सब्ज़ इलायची ली है मैंने। 2 टुकड़े यहाँ पे मैंने दालचीनी के लिए हैं। और ये है इस कहवे का मेन इंग्रेडिएंट्स, ये है मुलेठी। ये आपको पाउडर फॉर्म में भी मिल जाती है और यूं स्टिक की सूरत में भी ये आपको किसी भी पंसार स्टोर से मिल जाएगी। ये सांस की रवानी को बेहतर बनाती है। जुकाम की वजह से हमारा सांस जो है, हमें सांस लेने में दिक्कत होती है, तो ये उससे हमारा गला और सांस जो है वो इससे खुल जाता है। ये तमाम की तमाम चीज़ें हमारे किचन में अवेलेबल हैं, इसलिए बहुत कम खर्चे में जस्ट 10 रुपये समझ लें, उसमें ये सारा जो है रेडी हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं अब आपको बताती हूँ कि इसे कैसे करते हैं। बहुत ही आसान सी रेमेडी है लेकिन बहुत ज़्यादा किफ़ायती है और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है आजकल के मौसम में, स्पेशली बच्चों के लिए भी और बड़ों के लिए भी। जी तो फ्रेंड्स, मैंने पैन चढ़ा दिया है चूल्हे के ऊपर। अब मैं इसके अंदर तकरीबन 2.5 कप पानी जो है वो ऐड करूँगी, क्योंकि हम ये 2 अफराद के लिए बना रहे हैं 2 कप। तो मैं इसके अंदर 2.5 कप पानी जो है वो ऐड करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इस पानी को थोड़ी देर के लिए गर्म होने देंगे। जब तक हमारा पानी गर्म हो रहा है, मैं आपको बताती हूँ कि ये जो मुलेठी है इसे हम थोड़ा सा क्रश कर लेंगे। ये पाउडर फॉर्म में भी अवेलेबल होती है, लेकिन मेरे पास ये स्टिक मुझे मिली है, तो हम इसे थोड़ा सा किसी चीज़ की मदद से, हैमर की मदद से इसे थोड़ा सा पंच कर लेंगे ताकि इसके अंदर से इसका सारा असर जो है वो बाहर निकल सके। इस तरीके से मैंने इसको थोड़ा सा क्रश कर लिया है ताकि इसका सारा फ्लेवर जो है वो हमारी रेमेडी में आ सके। यहाँ पे पानी हमारा नीम गर्म हो चुका है। अब मैं ये तमाम इंग्रेडिएंट्स जो हैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी। इसे हम 2 से 4 मिनट के लिए पकाएंगे। जब इसको जोश आने लग जाएगा, हमारा कहवा जो है इसमें बॉयल आना शुरू हो गया है। अब से आप टाइम नोट कर लें। इसको हम 2 से 3 मिनट के लिए बॉयल आने देंगे अच्छे तरीके से, फिर हम इसे स्टेन कर लेंगे। जी तो व्यूअर्स, हमारा कहवा जो है वो रेडी हो चुका है। अब मैं आपको इसे स्टेन करके दिखाती हूँ। जी तो मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, हमारी आज की रेमेडी जो है नज़ला ज़ुकाम और खांसी के लिए वो रेडी हो चुकी है। मैंने इसे स्टेन कर लिया है। ये 2 अफराद के लिए मैंने बनाई थी। बहुत ही कम बजट में घर में मौजूद तमाम चीज़ों से ये रेमेडी मैंने तैयार की है। बहुत ही किफ़ायती और फ़ायदेमंद है। आपको नेक्स्ट टाइम या आपकी फैमिली में किसी को भी नज़ला ज़ुकाम खांसी की शिकायत हो तो आप इस रेमेडी को एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह उनको बहुत अफाका होगा। आपको मेरी आज की रेमेडी कैसी लगी और किस किस को इससे फ़ायदा हासिल हुआ, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे एक नए व्लॉग और वीडियो के साथ। तब तक दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप चाहें तो इसमें शहद ऐड कर सकते हैं। जो डायबिटिक पेशेंट हैं वो इसे ऐसे ही इस्तेमाल करेंगे।